प्लास्टिक पानी के के गिलास में अंदर रख दो। देखना मैं घुट कितने कर दिन मर ताज़ा रहूंगा। जाऊंगा। मुझे पानी के ग्लास में रखो, मैं एकदम ताज़ा रहूंगा। फ्रिज में मैं मुझे सूख फ्रिज जाता की हूँ। ज्यादा नमी मेरी पसंद नहीं, जड़ों मैं को गल पानी जाती में हूँ। भगो मुझे दो, पेपर टॉवल मैं में लपेट दो, दोबारा मैं उगने क्रंची और लगूंगा। फ्रेश रहूंगी। हमारी डंडियों को घुट कर मर प्लास्टिक में जाऊंगा। लपेट दो। मुझे हम पानी 5 के दिन ग्लास ज्यादा में ताज़ा रखो, रहेंगे मैं एकदम और बाकी ताज़ा फलों को भी रहूंगा। खराब नहीं फ्रिज में करेंगे। मैं सूख फ्रिज जाता में हूँ। मेरी जड़ों मैं को मॉइस्चर पानी से में गल भगो दो, जाती हूँ। मैं दोबारा मुझे एक उगने पेपर लगूंगा। टॉवल में लपेट दो ताकि हमारी मैं डंडियों को क्रंची प्लास्टिक रहूं। में लपेट